हेलो चिल्ड्रन, कैसे हैं आप सब? आई होप यू ऑल आर डूइंग वेरी वेल। दिस इज योर टीचर पूजा सहानी विद योर बुक ग्रामर ग्लिटर ओडीसी बाय ब्रेन रूट सीरीज। एंड वी हैव रीच्ड, हम आ गए हैं चैप्टर नंबर 19 पर। एंड द चैप्टर नंबर 19 इज पार्टिसिपल्स। सो चलिए देखते हैं क्या होते हैं पार्टिसिपल। अ पार्टिसिपल इज अ वर्ब। पार्टिसिपल क्या होती है? एक वर्ब होती है दैट इज़ यूज्ड, जो यूज़ किए जाते हैं एज एन एडजेक्टिव एंड मोस्ट ऑफन एंड्स इन आईएनजी फॉर प्रेजेंट पार्टिसिपल और ईडी फॉर पास्ट पार्टिसिपल्स। जो यूज़ किए जाते हैं एक एडजेक्टिव की तरह, और प्रेजेंट पार्टिसिपल कैसे एंड होते हैं? आईएनजी के साथ। और पास्ट पार्टिसिपल कैसे एंड होते हैं? ईडी के साथ। एग्जाम्पल इज हेयर, द स्माइलिंग गर्ल लव्ड राइटिंग एसेज। स्माइलिंग गर्ल मतलब एडजेक्टिव की तरह यूज हो रहा है, राइट? सो स्माइलिंग गर्ल, द बॉयज सिटिंग बाय द रोड वर गॉसिपिंग। सो ये है पार्टिसिपल। पार्टिसिपल क्या होता है बच्चों? वर्ब होती है जो एडजेक्टिव की तरह यूज की जाती है। अगर प्रेजेंट पार्टिसिपल यूज करेंगे तो हम उसमें आईएनजी ऐड करेंगे, और अगर पास्ट पार्टिसिपल यूज करेंगे तो वी विल ऐड ईडी इन दैट। ओके, तो चलिए आगे चले। कंप्लीट दिस टेबल, वन हैज़ बीन डन फॉर यू। तो यहाँ पर आपको सिंपल फॉर्म ऑफ वर्ब दी हुई है, ठीक है, जैसे स्टे, डांस, प्ले, कुक, लाफ, वीप। अब हमें इनकी प्रेजेंट टेंस लिखनी है, पास्ट टेंस लिखनी है और प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस लिखनी है। ओके, तीनों आप कर चुके हैं तो आप मेरे साथ साथ बोलेंगे। डांस, अब शी है, सिंगुलर है, तो यहां पर क्या आएगा बच्चों? शी डांसेस। और पास्ट में हमेशा क्या आता है? वर्ब की सेकंड फॉर्म, शी डांस, शी इज डांसिंग, राइट? इट प्ले प्लेस played, it is playing, right? They cooked, they are cooking, okay? लाफ, अब ही क्या है? सिंगुलर, तो यहां पर हम क्या लिखने वाले हैं? ही लाफ्स। यहां पर लाफ्ड, ही इज लाफिंग। ओके, वीप, वीप मतलब रोना, ही वीप्स, he wept and he is weeping. Okay, so chaliye aage chale. Now this is the exercise A, form correct participles from the words given. Ab hame yahan par words diye hue hain aur hame correct participle fill karna hai. So little girl was dash when she saw the spider, scared. Okay, little girl was scared when she saw the spider. The fisherman caught fish from the river. Sneha was really dashed by the attention of the classmate, delighted. Okay, it was really the most surprising moment of my life. Our teacher felt groggy. Groggy मतलब weakness feel करना. Our teacher felt groggy in the afternoon. Your offer is very
tempting, but I must say no. The principal gave away the awards at the morning assembly. They have received depressing news. Today, after reading the book, I was inspired to be a mathematician. Saurabh tells dash stories. Annoying stories. Okay, so इस तरह से हमने यहाँ पर fill किया है बच्चों correct participles. चलिए आगे चलते हैं. Now choose and circle the correct participle in each sentence below. Rohana looked dash after she spent some time in the gym. So Rohana looked exhausted. Exhausted is correct. The geese are dash because there is a fox watching them closely. So the geese are scared. Okay. The meeting was really boring. The meeting was really boring. Seema believed yoga is very relaxing. The hatching turtles are adorable. The giggling baby entertained us. Kirti felt very dash when her father took her to the amusement park. So Kirti felt very excited. Saloni is a very charming girl. Everyone likes her. Okay, now we have interpretation box here. Use a comma after a participle phrase if it comes at the beginning of a sentence. Participle phrase ke baad aapko comma use karna hai agar wo sentence se pehle aata hai to. So this is provocation exercise. Below is a list of participles aur aapko bachcho kya karna hai, inko sentence bana ke likhna hai हर पार्टिसिपल को एडजेक्टिव की तरह. ओके, सो कंसर्न, माय टीचर इज वेरी कंसर्न्ड अबाउट माय मार्क्स. ओके, सो द पार्क व्यू इज वेरी अम्यूजिंग. द ब्रोकन ग्लास मे हर्ट यू. आई हैव फाउंड माय स्टोलन वॉच. My loving father gave me a pen. I bought a ring with my saved money. Okay? So, बच्चों, इन दोनों washed और selling, इनको आपको मैं दे रही हूँ आज homework में. Okay? So, you will make these sentences in your homework. Okay? Now, we have a listening and speaking topic here from your book Grammar Glitter Odyssey by Brain Root series. और वो topic है बच्चों asking for permission. किसी से कैसे permission मांगी जाती है यहाँ पर हम वो सीखने वाले हैं. So condition क्या है बच्चों? Rohan wants to go on a zoo trip with his school. अपने school के साथ वो zoo trip पे जाना चाहता है. He has to seek permission from his father. Read this conversation. Son, good morning, Dad. Father, good morning, son. It's nice to see you waking up early today. Tumhe subah jaldi utha hua dekhkar achha laga. Son, thank you, Dad. I slept early last night. Main kal jaldi so gaya tha. Father, good. Bahut acche. And how are your studies going on? Tumhari padhai kaisi chal rahi hai? Son, great Dad, I'm sure I will score very good marks this time. इस टाइम मैं बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर करूँगा. Father, that's great to hear. Very good. Son, Dad, my school is organizing a trip to zoo. मेरा स्कूल एक जू के लिए ट्रिप ऑर्गेनाइज कर रहा है. Father, that's so nice. How long is the trip? ट्रिप कितनी लंबी है, मतलब कितने दिन की है? Son, it's a 3 days trip. ये 3 दिन की ट्रिप है.
चलिए आगे चलते हैं. फादर, आर यू ऑल्सो ज्वाइनिंग देम? क्या तुम भी उन्हें ज्वाइन कर रहे हो? येस डैड, आई डू वॉन्ट टू गो बट. फादर, दैट्स अ गुड डिसीजन, ये अच्छा डिसीजन है. देन वॉट आर यू थिंकिंग अबाउट? फिर तुम किस बारे में सोच रहे हो? सन, बट आई नीड योर परमिशन, मुझे आपकी परमिशन चाहिए. एंड ऑल्सो वी नीड टू पे 1000 rupees फॉर रजिस्ट्रेशन. रजिस्ट्रेशन के लिए हमें 1000 rupees भी पे करने हैं. फादर, देयर वुड बी नो ऑब्स्ट्रक्शन फॉर फ्रॉम माई साइड, मेरी तरफ से कोई भी ऑब्स्ट्रक्शन मतलब बाधा या कोई परेशानी नहीं आएगी. गो ऑन सच ट्रिप्स, दे मेक यू लर्न अ लॉट, ये ट्रिप्स तुम्हें बहुत कुछ सिखाते हैं. सन, थैंक्स फॉर अलाउइंग मी टू गो डैड, यू आर यू द बेस्ट डैड एवर. सो इस तरह से बच्चों ली जाती है परमिशन. ओके, और आपको मैं यहाँ पर 3 conditions दे रही हूँ, आपको भी परमिशन लेनी है इसमें. इमेजिन योर फ्रेंड्स एंड यू वॉन्ट टू टेक अ एक्टिविटी स्टॉल इन योर स्कूल एनुअल फंक्शन, अपने स्कूल के एनुअल फंक्शन में आप लगाना चाहते हैं एक एक्टिविटी स्टॉल. वर्क इन पेयर्स एंड आस्क योर टीचर फॉर परमिशन, आप पेयर में वर्क करो और अपने टीचर के पास जाकर परमिशन लो. जानकी वॉन्ट्स टू स्पेंड एन आफ्टरनून एट हर फ्रेंड्स हाउस, जानकी एक दोपहर अपने फ्रेंड के घर बिताना चाहती है. शी हैज़ टू सीक परमिशन फ्रॉम हर मदर, उसे किससे परमिशन लेनी है? अपनी मामा से फर्स्ट. रीड देयर कॉन्वर्जेशन. इमेजिन योर फ्रेंड हैज़ इन्वाइटेड यू टू वॉच अ फिल्म विद हर फैमिली, अपनी फैमिली के साथ एक मूवी देखने के लिए आपके फ्रेंड ने आपको इन्वाइट किया है. वर्क इन पेयर्स एंड आस्क योर पेरेंट फॉर परमिशन, अपने पेरेंट से आपको परमिशन लेनी है. ओके, सो चलिए, ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग एक्टिविटी है बच्चों. आप प्लीज़ इन 3 topics को करेंगे और परमिशन लेंगे. थैंक्स फॉर वॉचिंग, हैव अ नाइस डे.